दोस्तों नमस्कार। आज हम वेट कफ यानी मलगम की खांसी के सिरप के बारे में जानेंगे। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको कुछ मलगम की खांसी के लिए कुछ सिरप बताऊंगा जो आपको अपने नज़दीकी मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाएंगे, जैसे मोबिकफ, एम्ब्रोलाइट एस, विस्कोडाइन, रेस्पिक्योर सिरप। इन सभी मलगम की खांसी के सिरप में मुख्यतः 4 साल्ट होते हैं। पहला साल्ट एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड 15 मिलीग्राम, दूसरा साल्ट गोवाफेनिसिन 50 मिलीग्राम, तीसरा साल्ट टर्बोटालिन सल्फेट 1.25 मिलीग्राम और चौथा साल्ट मेंथोल 1.5 मिलीग्राम होता है। दोस्तों अब हम जानेंगे ये चारों साल्ट काम कैसे करते हैं। एम्ब्रोक्सोल म्यूकस को हटाने का काम करता है। म्यूकस को हम हिंदी में बलगम कहते हैं। गोवाफेनिसिन म्यूकस को पतला और ढीला करता है और खांसी को बढ़ने भी नहीं देता है। टर्बोटालिन कफ को बाहर निकालने में मदद करता है और इससे हमें सांस लेने में भी आसानी रहती है। मेंथोल गले की खराश, दर्द और सूजन को कम करता है। अब हम जानेंगे कि हमें ये सिरप किन कंडीशन में इस्तेमाल करना चाहिए। खांसी के साथ मलगम आना, चेस्ट में खांसते वक्त आवाज़ आना, गले में दुखन हो, फेफड़ों से संबंधित बीमारी में, मरीज के चेस्ट में मलगम जम गया हो और लगातार उसको खांसी आ रही हो, COPD लंग से संबंधित बीमारी में, अगर किसी मरीज के लंग्स में ज़्यादा मलगम जमा हो गया हो और छाती में गड़गड़ाहट की आवाज़ आ रही है और सांस लेने में उसको प्रॉब्लम हो रही है, तो इस कंडीशन में भी इस सिरप का इस्तेमाल होता है। अब दोस्तों हम इसकी डोज के बारे में बात करते हैं। एडल्ट डोज 10 ml दिन में 2 बार या 3 बार। 7 साल से छोटे बच्चों को 5 ml दिन में 2 बार या दिन में 3 बार दे सकते हैं। 6 साल से छोटे बच्चों को डॉक्टर की एडवाइस के बिना बिल्कुल भी ना दें। ये दवा आप खाना खाने से पहले या बाद में ले सकते हैं। दोस्तों अब हम इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में जानेंगे। हाथ पाँव में कंपन होना, घबराहट होना, हार्ट बीट का बढ़ना, सिर दर्द होना, उल्टी होना। अगर आपको ये साइड इफ़ेक्ट दिखे तो तुरंत आप अपने डॉक्टर से संपर्क करें। दोस्तों बिना डॉक्टर परामर्श किए आपको इन सिरपों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। ये एक एजुकेशनल वीडियो है। यह वीडियो केवल आपकी जानकारी के लिए बनाई गई है। अगर आपको किसी और दवाई के बारे में जानना हो तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं।